हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ में होने वाली शीघ्र लिखन मुद्र लेखन परीक्षा परिषद के बारे में। तो इसके द्वारा शीघ्र लिखन मुद्र लेखन परीक्षा परिषद के द्वारा shiksha.cg.nic.in नाम की एक नई वेबसाइट लॉन्च की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्यूटर टाइपिंग और शॉर्ट हैंड कौशल परीक्षा के बारे में। तो गाइस, यहाँ पर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। राइट साइड में आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन दिया हुआ है। यहाँ पर टाइपिंग मॉक टेस्ट दिया हुआ है। तो गाइज, आपको अगर शीघ्र लेखन मुद्र लेखन परीक्षा परिषद से रिलेटेड और भी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बिलो।